رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وجميع الأصفياء وأوليائه والأمة الأجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في الكلام القديم فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ أولياؤهم كلهم يتقون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الأمين المتين الكريم الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا حبيبنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم وصلاة وسلاما عليك يا رسول الله وصلاة وسلاما عليك يا حبيب الله والصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا خير خلق الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا الحمد لله الحمد لله یہ بار بار حضور درود شریف پڑھیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اور علیہ رسول کی بارگاہ مقدس میں ایک اور بار بار حضور بلند اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم محمد مبارک وسلم والصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ الحمد للہ ربیع الثانی یعنی گیارہویں شریف کی یہ پہلی نشست یعنی پہلی مجلس ہے جس میں ہم اور آپ جمع ہوئے ہیں. ایسے تو یہ طاہر گرن صاحب کی باری تھی, وہ ضروری کام سے اپنے فرزند نیک ارجمند کو لے کر گئے ہیں اور راستے میں سے فون کر کے کہا کہ آپ کو نشست جو ہے پہلی آپ شروع کر دیں, میں پھر بعد میں پہنچاؤں گا. بڑے صاحب ہیں جن کا حکم سر آنکھوں پہ میں نے مان لیا اور ان کی جگہ پر آ کے بیٹھ گیا. ایسا ہی ہوتا ہے جب بار بوڑھا ہوتا ہے تو جوان بچے حکم چلاتے ہیں, ماننا پڑے. تو بہر کیف یہ میرے لیے بھی بڑی سعادت مندی ہے کیونکہ پہلی مجلس میں بھی شامل ہوئے ہیں تاکہ اللہ کے ان مقدس اور محبوب بار خاصان خاص کے ذکر اور توصیف کی محفل میں میرا بھی نام آ جائے. تو بہر کیف میں بات کو طویل نہیں لے جاؤں گا, مختصر سے انداز میں جہاں تک مجھے آتا ہے میں بتاؤں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. ابھی محفلیں باقی ہیں, بیانیں ہوتی رہیں گی, آپ سنتے رہیں گے. قسمت والے ہیں جو محفل میلاد کے ساتھ
महफिल आले रसूल में भी शामिल हो जाते हैं। और ये महफिल है हुजूर गौसे आज़म शहंशाह बगदाद, महबूब सुबहानी कुतुब रब्बानी माशूक रहमानी मकबूल हर दो जहानी पीर दस्तगीर सुल्तान मेरा मोहिउद्दीन शेख अब्दुल कादिर जीलानी अलैहि रिजवान, ये उनकी महफिल है, उनका जिक्र हो रहा है जिस जिक्र में हम और सआदत हासिल करने के लिए जमा हुए हैं। अल्लाह तबारक व तआला हमारे और तुम्हारे जमा होने को कबूल फरमाए। खासकर एक बात मैं आप लोगों से बताऊं, क्योंकि ये जिक्र होता है जिक्र औलिया जिसको कहते हैं, और उस जिक्र औलिया में जिक्र है सरदारुल औलिया का, सरदारुल औलिया का, क्योंकि हर एक में एक सरदार होता है, हर एक में एक सरदार होता है। अब देखिए, हम मस्जिद को भी इबादत करने जाते हैं, पंचगाना नमाज पढ़ने जाते हैं बाजमात, इबादत अल्लाह की है, नमाज पढ़ते हैं, मस्जिद को जाते हैं, लेकिन वहाँ भी हमारा एक सरदार होता है जिसको हम इमाम कहते हैं। उसी के ताकिब में, उसी की इताअत में हम नमाज अदा करते हैं, तो कबूलियत जमात का होता है। समझ में आ रही ना बात आपको? मैं ज़्यादा चिल्लाते चीखते हुए तकरीर नहीं कर रहा हूँ, समझौते के साथ जैसे बातें हो रही हैं ना, इस तरह बात करेंगे ताकि बात जहन में उतर जाए। मस्जिद का इमाम मुक्तदियों का सरदार होता है। मुक्तदी जो सफ़े बांधकर खड़े रहते हैं, चाहे वो 10 हों, 100 हों, 1000 हों, लाख हों या करोड़ हों, मगर सबका सरदार एक ही होता है, सारे मुक्तदियों का सरदार। तो अब हाँ, यहाँ हमको समझना पड़ेगा, जब हम इमाम के पीछे नमाज पढ़ते हैं, इबादत अल्लाह की है, किसकी है? अल्लाह की है, तो उस इबादत का सवाब हमको जमात से मिलता है, इससे मिलता है, जमात से मिलता है, और जमात करवाता है इमाम। कौन? क्योंकि सारी जमात उसी के ताबे होती है, उसी की इताअत में होती है, उसी के इख्तिदा में होती है। अब वो नमाज अल्लाह तबारक व तआला की जमात के साथ कबूल करना है, तो हमको यकीनन ज़रूरी है कि एक सरदार हो। ये शरीयत है। क्या है ये? शरीयत है, एक सरदार हो। सरदार के पीछे हम इबादत करते हैं, और वो इबादत अल्लाह की है। किसकी है? तो मतलब अल्लाह की इबादत बग़ैर जमात के, जमात बग़ैर इमामत के हो ही नहीं सकती। तो अब ये कौन कह सकते हैं कि बग़ैर सरदार के रियाया कैसे होगी? बग़ैर सरदार के रियाया कैसे होगी? क्योंकि हर एक में सरदार होता है। अब हमारे और तुम्हारे नबी दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सारे आलम कायनात के सरदार हैं, सिर्फ इंसानों के नहीं हैं, जिन्नातों के भी सरदार हैं, दरिंदों परिंदों चरिंदों गजिंदों के भी सरदार हैं, ज़मीनों के भी, आसमानों के भी, पहाड़ों के भी, समंदरों के भी, सिदरत और बैतुल मामूर के, यहाँ तक के अगर चेक कहें तो अर्श कुर्सी लौह कलम के भी, माँ सिवा खुदा के, खुदा के जितने के सरदार हैं, सारे आलमों के आका हैं, सारे आलमों के रहमतुल लिल आलमीन हैं।
कोई आलम ऐसा नहीं है जो हमारे नबी से अलग हो। आलम है तो हमारे नबी की सरदारी में और उन्हीं की रहमत में से हो। अगर ऐसा हो जिन पर रहमत का साया ना हो वो आलम हो ही नहीं सकता। ये बात अच्छी तरह याद रखें, चाहे वो मुसलमान हो या गैर मुसलमान हो, कोई भी हो, इंसो जिन हो, रहमत का साया जिस पर नहीं है वो आलम हो ही नहीं सकता। अगर आलम है तो रहमत का साया हो, ये हमारे नबी हैं। बस समझ में आ रही। और हमारे नबी सारे नबियों के सरदार हैं, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हज़रत ईसा अला नबीना सलातु तस्लीम तक जितने भी अम्बिया और जितने भी रसूल आए इन सब के सरदार हमारे ही नबी हैं। अल्लाह तबारक व ताला सारी कायनात का सरदार बनाकर भेजा है। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे नबी का एजाज है, मर्तबा है, दर्जा है, फजीलत है, अजमत है, माँ सिवा खुदा के। बात समझ में आई। अब हमारे नबी से दर्जे में अगर कोई बड़ा है तो वो अल्लाह है। अल्लाह से जो दर्जे में छोटा है तो वो हमारे नबी हैं, और उनके बाद सारा आलम है। अल्लाह और नबी के दरमियान में कोई तीसरा नहीं है। पहले अव्वल खुदा है और दूसरा हमारा। बात समझ में आ गई ना। अब आइए, वो नबी जब मबऊस फरमाए दुनिया में, मैं इसलिए समझा रहा हूँ ताकि बात अच्छी तरह आप लोगों के जहन में आ जाए, इस दुनियाई आलम में मबऊस फरमाए, शहर मक्का था, काबे की गलियाँ थी सुभान अल्लाह, आमिना का घर था, और 12वीं तारीख थी, सुबह सादिक का वक्त, हमारा नबी दुनिया में तशरीफ़ फरमाया, दुनिया में मबऊस हुए। तो उनके सदकतन, उनके तुफैलन, उनकी निस्बतन अल्लाह तबारक व ताला ने कुफ्र और तमाम जुल्मात को रोशनी में बदल डाला। ईमान की रोशनी, रहम की रोशनी, करम की रोशनी, भाईचारगी, यारो मददगारी और सखावत, अदालत, इंसाफ, सच्चाई व सदाकत, ये तमाम के तमाम अल्लाह तबारक व ताला उन्हीं के सदकतन दुनिया में लाया और इंसान के जहन में डाला। और जो लोग उस नबी दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए उन्हें मुसलमान कहा। क्या कहा? मुसलमान कहा। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं। बस समझ में आ रही है आपको। ये अल्लाह तबारक ताला का बड़ा करम है, बड़ी फजीलत है, बहुत बड़ी नामत है, क्योंकि तमाम आलमों के सरदार जब नबी हैं, उस नबी की ये उम्मत जो है जो मुसलमान कहलाती है, तमाम नबियों के उम्मतियों की सरदार है। बस समझ में आ रही है। जो उम्मत है, उम्मत मुस्तफ़ा है, ये सारी उम्मतों की सरदार है। ये रुतबा दिया गया उम्मत मुस्तफ़ा को, ये फजीलत दी गई, ये मर्तबा दिया गया। हम समझ नहीं पा रहे हैं कि हमारा मर्तबा है क्या, हमारी फजीलत है क्या, और हम क्या हैं। सिर्फ ऐसा नहीं कि खाने पीने के साथ साथ बैठना उठना चलना फिरना सोना जागना या नौकरी चाकरी व्यापार तिजारत वगैरह कारोबार हुनर हिकमत सिर्फ इसके लिए है। मसला ये नहीं है, क्योंकि ये सब तो दुनिया भी है, ये सारे तरीके दुनिया भी हैं, मगर एक तरीका है आखिरत का जिसमें सिर्फ से सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला मुसलमानों को दावत देगा। ये अल्लाह की तरफ से होगा, ये आखिरत में होगा, मुसलमानों को दावत देगा। मुसलमानों को दावत देकर जब बारगाह खुदावंद अपनी बारगाह में बुला गया, सारी उम्मतों पर गवाह बनाएगा, तो इन मुसलमानों की गवाही पर सारी उम्मतों की जजा और सजा मुबन्ना है। चाहे सजा हो चाहे जजा हो,
मुसलमानों की गवाही पर अल्लाह तबारक व ताला तय करेगा। अब ये वो मुसलमानों का मर्तबा है कि गवाही देंगे कि कौन सी उम्मत बिगड़ी है, कौन सी उम्मत भलाई पर है। ये कौन देंगे गवाही? उम्मत मुस्तफ़ा यानी मुसलमान हम। बस समझ में आ गई। तो गवाही के लिए अल्लाह ने चुना, तो चुना किसको? चुना उम्मत मुस्तफ़ा को चुना। मगर क्यों चुना, क्या खासियत है? तो अब आइए, खासियत ये है कि हमारे नबी के बाद कोई नबी सुबह क़यामत तक आने वाला नहीं। नबुवत भी ख़त्म हो गई, रिसालत भी ख़त्म कर दिया गया, मगर उसी नबुवत व रिसालत का एक पहलू, उसी नबुवत रिसालत का एक पहलू जो विलायत कहलाता है, क्या कहलाता है? विलायत। ये मिन जानिब खुदा होता है, ये विलायत का जो पहलू है ये जारी रखा। रिसालत बंद हो गई, नबुवत बंद हो गई, मगर विलायत को जारी रखा। तो ये विलायत को जारी, ये तो विलायत मिन जानिब अल्लाह है, अल्लाह की तरफ से ही है। जब अल्लाह की तरफ से विलायत है उसको जारी रखा, लेकिन ये भी सदक़े मुस्तफ़ा के, सदक़े मुस्तफ़ा के, क्योंकि सारी रसूलों की रिसालत मुस्तफ़ा पर ख़त्म हुई, सारे नबियों की नबुवत मुस्तफ़ा पर ख़त्म हुई, तो उसी मुस्तफ़ा से एक पहलू ये विलायत को फिर जारी किया। और वो विलायत किससे जारी किया? हमारे नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ फरमाते, तमाम आलमों के सरदार, शरीयत भी थी, तरीक़त भी थी, हकीकत भी थी, मारिफत भी थी, इरफान भी था, सब कुछ था। फिर उसके बाद बारी आई सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, पहले खलीफा हैं, और उनके बाद फिर बारी आई हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, फिर उनके बाद बारी आई हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की, फिर उसके बाद बारी आई हज़रत मौला अली की रज़ी अल्लाह ताला अली। जब अली की बात आती है तो रूह खुश हो जाती है, जब अली की बात आती है सुरूर आ जाता है, जब अली की बात आती है मोमिनों के चेहरे खिल उठते हैं। यही तो पहचान है मोमिन की, यही पहचान है, जहां अली की बात आई तो मोमिन खुश हो जाता है, चेहरा खिल जाता है। ये भी मेरे नबी ने बशारत दी है कि ए अली, तेरा जिक्र सुनकर जिसका चेहरा खिल उठता है जान ले कि वो मोमिन है, जिसके चेहरे जल जाते हैं तो जान ले कि वो मुनाफिक है। अब अली तो अली हैं, अली तो अली हैं, जब नाम आ ही गया है तो ये मेरे गौसे आजम के दादा हैं। कौन है? हाँ, पोतरे की महफिल में बैठे हैं तो दो बातें दादा की भी हो जाए, क्योंकि उसी दादा की निस्बत पोता लेके एक मोहदाद आया है। बात समझ में आ रही है आपको? अली भी अली है। अब ये अली जो है, ये नाम जो है अली, उससे पहले किसी का नहीं है। ये देखिए खुदरत उसकी, अली का नाम उससे पहले किसी का भी नहीं। कितने अंबिया व रसूल आए, कितने लोग आए, मगर उनमें कोई अली नहीं आया, उनमें कोई अली नहीं आया। कैसे आता? क्योंकि अली को रब ने खास बनाया ही मुस्तफ़ा के लिए है, खास बनाया ही अपने हबीब के लिए है। जब अली अपने रसूल के लिए, मुस्तफ़ा के लिए बना है, तो फिर अली की बात तो दूर है, अली का नाम भी नहीं दिया, क्योंकि ये जो नाम है पर्दे में था, याद रखिए, कहाँ था ये? पर्दे में था, वहां तक नजर किसी की नहीं गई। जो नाम अली है,
और एक बात ईमान की बताऊं, अली जो नाम है ना, ये वस्फ़े खुदा है। क्या है ये वस्फ़े? क्या है वस्फ़े खुदा? ज़ात अल्लाह, ज़ात अल्लाह, अल्लाह उसकी ज़ात का नाम है। अलीयुन ये वस्फ़े खुदा है। क्या है ये वस्फ़े खुदा? अल्लाह जो ज़ात है उसी की वस्फ जो पहली निकलती है वो नाम अली है। सुभान अल्लाह, बस समझ गए। और ये नाम अली कुरान में आया, अक्सर लोग पढ़ते हैं मगर समझ नहीं पाते, जो समझते हैं वो कहना नहीं चाहते, छुपाते हैं। क्यों मालूम? इसलिए छुपाते हैं, अगर जाहिर कर दें, अगर जाहिर कर दें तो औलाद अली की चौखट चूमना पड़ेगा, इसलिए छुपाते हैं। ये नाम कुरान में आया, बात समझ में आए? वो भी कुरान में कहाँ आया मालूम आपको? कुरान मजीद की 6660 पर 6 आयतों में जो सबसे बड़ी आयत जो सारी आयतों की सरदार कहलाती है उसी आयत में आया। सुभान अल्लाह, जो सारी आयतों की सरदार, देखिए खुदा ने कुरान मजीद की आयतों की भी सरदारी रखा है। सुभान अल्लाह, अब तक तो मैं इमामत इमाम की बात कर रहा था, अब कुरान की आयत है सरदार। और वो आयत कौन सी है मालूम आपको? उसका नाम है आयतुल कुर्सी। सुभान अल्लाह, अक्सर लोगों को आती है, हजारहा फायदे हैं उसके, हजारहा फायदे। और उसकी खूबियां, उसकी फजीलतें, उसकी अजमतें अनगिनत तो बेशुमार हैं, कोई उसका इहाता कर ही नहीं सकता। उसको कहते हैं आयतुल कुर्सी। और ये आयतुल कुर्सी मर्तबा उसका यह है कि ये जो है खास फरिश्तों का जिक्र है। किसका? और वो फरिश्ते कहाँ के हैं? यही आयतुल कुर्सी पढ़ते हुए कुर्सी का तवाफ करते हैं। कुर्सी समझते हैं ना? अब इसको क्या कहते? ये हमारी समस्या है, मगर वो कुर्सी हमारी समस्या अलग है, किसी के अक्ल फहम और इदराक में आ नहीं सकती। कि नाम तो कुर्सी है समझने के लिए, मगर वो कुर्सी कैसी है क्या है मालूम नहीं। अर्श लौह कलम कुर्सी कहते ना, तो वो कुर्सी का विर्द जो फरिश्ते तवाफ करते हैं, जैसे आज हम मक्के में काबे का तवाफ करते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक के साथ, इस तरह ये आयतुल कुर्सी का विर्द करते हैं, इसीलिए उसको आयतुल कुर्सी कहते हैं। अब आयत कहते हैं निशानी, आयत किसको कहते हैं? निशानी को। और वो निशानी किसकी है? कुर्सी की। बस समझ में आ रही? और इस आयत को सारी आयतों की सरदार क्यों कहते हैं मालूम आपको? ये आयत इतनी बड़ी नहीं है, क्योंकि कुरान की सबसे बड़ी आयत तो आयत मदाइन है सूरह बकरा में, सबसे बड़ी आयत है पूरी, एक ही आयत एक रकू, मगर आयत इतनी बड़ी है। लेकिन सबसे बड़ी फजीलत है इस आयत को, इसलिए कि इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला क्या, इसमें ज़ाती अल्लाह भी है और उसके जो वस्व हैं, उसके जो सिफाती नाम हैं, वो 15 नाम इस आयत में हैं। तो कुल मिलाकर 16 नाम छुपे हैं उस आयत में अल्लाह के। कुरान मजीद के किसी आयत में इतने नाम खुदा के नहीं आए जितने आयतुल कुर्सी में आए, इसलिए ये बड़ी बाबरकत वाली है। तो उन 16 नामों में से एक नाम है अली। क्या नाम है? अली। हाँ, वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा वहुवल अलीयुल अज़ीम। उसमें नाम कौन सा है? अली। ये पर्दे में था। कहाँ था ये? पर्दे में था। जब काबे में, काबा खुदा का घर, याद रखिए काबा क्या है, अगर कोई इस बात को समझ ले ना, कोई बहकते नहीं,
फजीलत सारी अकीदत में है, याद रखिए, फजीलत सारी अकीदत में है और अकीदा इरादत में है, और इरादा सोहबत में है और सोहबत मोहब्बत में है। मोहब्बत के बगैर सोहबत नहीं, सोहबत के बगैर इरादत नहीं, इरादत के बगैर इरादा नहीं, इरादे के बगैर भूले, इरादे के बगैर ये हमारा तुम्हारा सुनना नहीं। आली क्या है? आली ये जो पर्दे में था जाहिर हुआ, कहां जाहिर हुआ मालूम आपको? खुदा के घर में। मर्तबा भी देखिए कहां जाहिर हुआ? खुदा के घर में। और वो खुदा का घर काबा, खुदा का घर क्या है? काबा। और जो काबा है ये हमारा तवाफ करने की जगह है, हम उसका तवाफ करते हैं गोल, खुदा के घर का तवाफ करते हैं ना, सुबह कयामत तक होता रहेगा, जिस दिन तवाफ बंद होगा उस दिन कयामत बरपा होगा। इसलिए 24 घंटों में एक लहजे के लिए भी तवाफ काबा बंद नहीं होता, जब से शुरू हुआ है सुबह कयामत तवाफ, नाइट अंडे 24 कलाक 24 घंटे होता है। तो वो तवाफगाह, उस तवाफगाह जो है काबा जो है उसको हम खुदा का घर बैतुल्ला कहते हैं। क्या कहते हैं? बैतुल्ला। तो उसी बैतुल्ला में सरकार मौला अली का जन्म हुआ। सुभान अल्लाह। सबका जन्म घरों में होता है, सुभान अल्लाह। फूल का हर डालो वाले डाला, फूल का हर उसे ले वाले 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 ले वाले फूल का हर डालो, जरा बताओ पब्लिक को साहिब भाई को दाल बता, उसका रंग ढंग देखो, टोपी भी नहीं है सिर को, ये भी नहीं है, दरुद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद। बात समझ में आ रही है आपको? घरों में होता है जन्म या अस्पतालों में होता है, जगह अलग अलग होती है। मुकद्दस जगह काबा, और काबा मुकद्दस ऐसा है दुनिया की सारी मस्जिदों की सरदार, सारे मस्जिदों की सरदार। अब उस काबे से बड़ा मर्तबा अगरचे है तो वो सिदरत का है, वो यहां दुनिया में नहीं है, वो आसमानों पे है। तो उस घर में उनका जन्म हुआ। किसका जन्म हुआ? हाँ, सरकार मौला अली का। उसी घर के अंदर जन्म हुआ, बाहर से लोग तवाफ कर रहे, अंदर मौला अली पैदा हो गए, जन्म लिया और उसी घर में रहे, अंदर से उनका घर, उनका बिस्तर, उनकी खटिया, उनकी माँ, उनका बाप, उनके बर्तन, उनका खाना पीना, अंदर बाहर लोग तवाफ कर रहे। अब उसको कहते हैं खुदा का घर। याद रखिए क्या कहते हैं? खुदा का घर। जिसका घर है वो घर में होना कि नहीं होना है? कौन? आली। तो मालूम क्या हुआ? आली खुदा नहीं है मगर वस्फ खुदा है, इसीलिए वस्फ सिफ्त है अली खुदा की। कवि, और ऐसे कवि कि उनकी ताकत के आगे कायनात में कोई ऐसी ताकत वाला नहीं, आली। बस समझ में आ रही? वो उनका घर, और वो अली के जब अली पैदा हुए उसी के घर में, ये उनका मर्तबा, उनकी फजीलत थी। और एक फजीलत ऐसी है कि उन्होंने पैदा होते ही आंख नहीं खोले, पैदा होते ही आंख नहीं खोले। हमारे नबी को मालूम हुआ चाचा के घर लड़का पैदा हुआ, तो मेरे नबी तशरीफ लाए, तीन दिन गुजर गए, नबी तशरीफ लाए, चाचा लड़का हुआ,
और शिकायत ये थी कि जब से पैदा हुआ है आंख नहीं खोला है, देखा ही नहीं, पता नहीं कि आंख है या नहीं, खोला नहीं, ये वहम था, गुमान था, आंख खोला नहीं है, आंख खुलते नहीं, गुमान हुआ आंख है या नहीं है, क्या है, बच्चा ऐसा पैदा हुआ। जब हमारे नबी तशरीफ लाए अंदर और चाची ने लाकर हाथ में दिया, ये आंख खोला नहीं, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखो, खुशी खुशी से मेरे नबी ने गोद में लिया अली को। नबी ने गोद में लिया अली को, कसम खुदा की जब से लिया आखिरी वक्त तक नहीं छोड़ा। सुभान अल्लाह, यही फजीलत है अली की, जब से लिया वक्त आखिर तक ना अली नबी का साथ छोड़ा ना नबी अली का साथ छोड़ा। सुभान अल्लाह, जब लिया बच्चे की तरफ नजर डाली, देखने लगे तो फौरन बच्चा आंख खोला। सुभान अल्लाह, जब आंख खोला तो आंखों के सामने चेहरा ये मुस्तफा था। सुभान अल्लाह, ये फजीलत है सरकार मौला अली की। क्यों पैदा होने के बाद से अब तक अली आंख क्यों नहीं खोला? दुनिया या आलम इंसानियत के मुसलमानों को बताना चाहते हैं अली मैं कैसे खोलता, क्योंकि सारा काबा सारा हरम बुतखाना था, अगर नजर खोलता तो किसी न किसी बुत पर नजर पड़ जाती, पड़ती कि नहीं पड़ती। तो पैदा होते ही उनको ये शऊर था कि ए अली तू आंख मत खोल, क्योंकि यहां जुल्मत ही जुल्मत है, मगर जो रोशन करने वाला आया है जब तक वो नहीं आएगा तो आंख मत खोलना। ये शऊर पैदा होते ही अली को था, ये फजीलत थी अली की। जब नबी आए गोद में लिए तो आंख खोला, चेहरा ये मुस्तफा का सबसे पहली बार दीदार हुआ, सबसे पहली बार दीदार हुआ। जब सबसे पहली बार बचपन में जब दीदार हुआ तो सारा आलम आज तक, आज से सुबह कयामत तक जब सरकार मौला अली का नाम आता है तो सारे सहाबा का नाम जब लेते हैं तो रजी अल्लाह ताला अनहु कहते हैं, जब अली का नाम आता है तो करम अल्लाह वजहू कहते हैं। तो माना क्या है? अल्लाह का करम है तुम्हारे चेहरे पर। सुभान अल्लाह, अल्लाह का, मगर यहां समझिए तुम्हारे चेहरे पर किसका करम है, मगर करम किया मुस्तफा ने। सुभान अल्लाह, करम किसने किया? मुस्तफा ने। और क्या कह रहे हैं? अल्लाह का करम हुआ। तो मालूम क्या हुआ? करम मुस्तफा का करना अल्लाह का करना, रहम मुस्तफा का करना अल्लाह का करना, हुक्म मुस्तफा का मानना अल्लाह का मानना। तो मुस्तफ़ा इसीलिए कुरान कहता है मोहब्बत मुस्तफ़ा ही मोहब्बत खुदा है, इताअत मुस्तफ़ा ही इताअत खुदा है, फरमान मुस्तफ़ा ही फरमान खुदा। समझ में आई? क्योंकि खुदा तो हमको दिखता नहीं है, जो दिखता है वो हमारा नबी है, जो दिखता है वो हमारा नबी है, मगर हमारा नबी खुदा नहीं है, इसलिए कि हमारा नबी दिखता है। बस समझ में आ रही है आपको? हमारा नबी दिखता है इसलिए हमारा नबी खुदा नहीं है, जो दिखता है वो खुदा नहीं, जो नहीं दिखता वही खुदा है। बस समझ में आ रही है आपको? तो बाहर कहे ये फजीलत है हजरत मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। अब जब से संभाला मेरे नबी ने और सरकार मौला अली को पाला भी हमारे नबी ने, हमारे नबी ने ही पाला, हमारे नबी की सोहबत में गोद में घर में खेलते वहीं पर बड़े हुए, वहीं पर खाते पीते नबी के साथ साथ बचपन से जवानी तक। और फिर फजीलत ये कि हमारे नबी ने अपनी दुख्तरे नेक अख्तर सैयदे काई तमाम औरतों की सरदार जन्नत की मलिका खातून जन्नत जिनको कहते हैं, क्या कहते हैं? खातून जन्नत यानी जन्नत की मलिका, तमाम औरतों की सरदार बीबी हजरत सैयदना फातिमतु जहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जो सबसे छोटी बेटी थी हमारे नबी की,
उसी मौला अली से निकाह करवा दिया। ये भी फजीलत सरकार मौला अली को मिली। बात समझ में आई? अब उन दोनों से जो औलाद हुई, छह औलादे हुई, तो इन छह औलादों में दो का नाम है, कितनों का? दो का नाम है, वो है हसनैन और करनैन। इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला दोनों को मिलाकर हसनैन और करनैन कहते हैं। ये दो औलाद हैं। अब मौला अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जब बचपन से पले गए नबी की सोहबत में, और जब बचपन से उनकी सोहबत में रहे, इबादत में, सफ़र में, घर में, बाहर, मस्जिद में, जंगों में, गजवात में, कोई ऐसा वक्त आया नहीं है कि नबी से जुदा होना। हाँ, एक वक्त जुदा हुए थे, मदीनतुल मुनव्वरा में सरकार छोड़कर जंग पे गए थे, उस वक्त बहुत रोए थे सरकार मौला अली, क्योंकि मदीने वालों की देखभाल के लिए रखकर गए थे, कहीं दुश्मन मदीने वालों पर कब्जा ना करे। मगर फिर भी कुदरत खुदा की मौला अली को पहुंचा दिया, मौला अली को उसी जगह पर पहुंचा दिया जहां मुस्तफ़ा थे। तो उस वक्त से थे तो पता नहीं, अब सरकार तो सरकार, अल्लाह तबारक व ताला तमाम फजीलतें, तमाम बरकतें, तमाम अजमतें, तमाम रुतबे, तमाम मरातिब, तमाम उलूम और तमाम नियमतें जो देकर नबी को भेजा है, अब सरकार की सोहबत पे जो अली बचपन से पले गए हैं, जितनी चाहिए उतनी नामतें, जितना चाहे उतनी अजमतें, जितनी चाहे उतनी बरकतें मुस्तफ़ा ने अली को दिया। मुस्तफ़ा ने अली को दिया, और वो देने में, जैसे मसलन मैंने कहा सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौर, उमर फारूक आज़म का दौर, उस्मान गनी का दौर जब हुआ, तो सरकार मौला अली का दौर आया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मजमाई। अब उस दौर में जो रुतबा मिला, याद रखिए, अली को जो रुतबा मिला वो था मौलायत का। किसका? किसका? मौलायत का। ये रुतबा नबी का है, याद रखिए, और वो रुतबा अल्लाह का है, अल्लाह को मौला कहते हैं, नबी को मौला कहते हैं, और ये मौलायत का रुतबा नबी ने अली को दिया, और वो भी कब दिया? आखिरी वक्त में दिया। और कैसे दिया, ये तो तवील बातें हैं, मैं सिर्फ इशारतन कह दूं कि अली का हाथ उठाकर सारे 116,000 सहाबा में आखिरी वक्त हाथ उठाकर अली का ऐलान कर दिया कि क्या, मैं जिसका मौला हूं उसका मौला अली है। अब देखना यह चाहिए कि नबी किस किस के मौला है। बस समझ में आ रही है आपको, नबी किस किस के मौला है? उम्मत के मौला है, इन सुजिन के मौला है, दरिंदो परिंदो चरिंदो गजिन के मौला है, शजरो सखर के मौला है, बहरो बर के मौला है, नजमो सकर के मौला है, सूरज के मौला है, आसमानों के हैं, जमीनों के हैं, पहाड़ों के हैं, समंदरों के हैं, समंदर के अंदर रहने वाली सारी मछलियों के, सारी कायनात के हैं, आसमानों के हैं, सिदरत के हैं, जन्नत के हैं, मामूर के हैं, अर्श कुर्सी लोह कलम के भी मौला नबी हैं। जब नबी हैं तो नबी ने मौलायत अली को बनाया, तो मालूम हुआ कि अली ने भी सबके मौला बन गए, सारी कायनात के मौला बने। ये नहीं कह सकते सिर्फ सहाबा में ऐलान किया है कि मैं जिसका मौला हूं उसका मौला अली, तो नबी सिर्फ सहाबा के मौला नहीं है, सारी कायनात के मौला हैं। जब बना ही दिया है तो अली भी सारी कायनात के मौला, इसीलिए क्योंकि मौलायत का जो दर्जा दे दिया है, ये जमा का लफ्ज है, और मौलायत को अगरचे एक पन्ने पर ले लेंगे तो वो है विलायत, वो तो जमा है, उसमें तो बहुत सारी कैफियतें हैं, बहुत सारी फजीलतें हैं, बहुत सारी अजमतें हैं, और बहुत सारे के सारी अजमतें हैं उसके अंदर, मगर उसका एक पहलू है विलायत,
और उस विलायत के सबसे पहला पद अगरचे कोई दुनिया में बना है वो है अली। कौन? अली। अली और ये सारी मौलायत जमा हो गई उनमें, तो वहीं से विलायत शुरू हुई। बस समझ में आ गई। अब विलायत किसको कहते हैं? जिसके पास विलायत है उसको वली कहते हैं। क्या कहते हैं? वली। जिसके पास विलायत है उसको क्या कहते हैं? वली कहते हैं। और सबसे अफजल आला दर्जे में सरकार मौला अली भी हैं, वली भी हैं। क्या है? अली भी हैं, वली भी हैं। वली सारी कायनात के, सिर्फ साहबा में सिर्फ हमारे तुम्हारे नहीं है, सारी कायनात के, क्योंकि हमारा नबी सबका मौला है तो अली भी मौला है। तो अली वली है तो सारी कायनात के वली हैं। अब वली कहते हैं दोस्त को। किसको? दोस्त। वो भी ऐसा दोस्त हर हाल में साथ हो। सुभान अल्लाह। हर हाल में साथ हो। आज के दोस्तों की तरह नहीं है। जब सब कुछ था साथ है, जब छीना गया तो साथ छोड़े। मसला ऐसा नहीं, दर्द में भी हो, दुख में भी हो, खुशियों में भी हो, हर वक्त साथ हो, कोई पल जुदा ना हो, ऐसा दोस्त उसको कहते हैं वली। क्या कहते हैं? तो सबसे पहला दर्जा वली का मौला अली, ये वली है। इसके बारे में कुरान मजीद में आता है, इन्नम वलीयुकुमुल्लाहु व रसूलहु वल्लज़ीन आमनू। बेशक अल्लाह भी वली है, अल्लाह भी वली है। कौन? तो वली सिर्फ उम्मत मुस्तफ़ा ही नहीं है, हमारा खुदा भी वली है। और फिर कहता है रसूल भी वली हैं, रसूल भी वली हैं, फिर जो साहब ईमान हैं वो भी वली हैं। अब साहब ईमान की बात ले ले तो साहब ईमान में सब आ जाएंगे, सारे ईमान वाले आ जाएंगे, मगर याद रखें ईमान का सबसे पहला दरवाजा अली से खुलता है। सबसे पहला दरवाजा अली से, मौला अली से खुलता है। जब ईमान की बात आती है कुरान मजीद के अंदर, जहां भी या अय्युहल्लज़ीना आमनु की बात आती है तो सबसे पहले वो अली से होकर गुजरती है। जब तक ईमान का दरवाजा अली तक नहीं आता, सवाल ही नहीं है कोई साहिब ईमान तक आए। क्यों? इसलिए कि मेरे नबी ने अपने इल्म और हिकमत का दरवाजा अली को बनाया। इल्म और हिकमत का दरवाजा भी अली को बनाया। अगर किसी के लिए हिकमत चाहिए, किसी के लिए इल्म चाहिए, चाहे वो दुनिया भी जितने भी जैसे भी जहां के भी जो भी उलूम हो, ये सारे के सारे उसी दरवाजे से गुजरना, और वो दरवाजा अली है। ऐसा नहीं कि अली को मालूम नहीं, क्योंकि हर शय हर चीज वही दरवाजे से आती जाती है। जिस दरवाजे से आती जाती हो वो दरवाजे को मालूम ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। और दूसरी बात, दायरा बना हो, किला बना हो, और किला हो तब तो दरवाजा लगेगा। ऐसा नहीं कि किला नहीं है, दायरा नहीं बना, दीवारें नहीं बनी, सिर्फ दरवाजा लग दिया, हो गई बात। अगर कोई घर बनाता है तो दीवारें होती कि नहीं होती? और दरवाजा आने जाने के लिए होता है, दीवारें मुहाफिज हिफाजत के लिए होती हैं, होती कि नहीं होती? नहीं साहब, मैं दीवारें नहीं बनाया, खाली दरवाजा बनाया। हिफाजत होती है, उसको घर कहते हैं, सवाल ही नहीं है। तो मालूम यह हुआ हिकमत और इल्म का भी दायरा बना, दीवारें बनी, किला बना, और दरवाजा अली बना। दरवाजा अली बना, यहीं से मौलायत आई। अब वो मौलायत विलायत अली सबसे पहला दर्जा था, और वो फिर दोनों में इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु में तब्दील हुई।
फिर उनसे आई हुजूर गौसे आजम। सुभान अल्लाह। किस में आई? हाँ, अब यहां एक सवाल यह है, जब हुजूर गौसे आजम में विलायत आई, वो वली भी बने और गौस भी बने। हकीकत में उनका नाम गौस नहीं है, जो हम कहते हैं ना गौस, गौस गौसे आजम, ये उनका नाम नहीं, उनका नाम तो अब्दुल कादिर है। सुभान अल्लाह। क्या नाम है? अब्दुल कादिर। हाँ, माना बताओ, कुदरत का बंदा। सुभान अल्लाह। किसका बंदा? कुदरत का बंदा। कुदरत का बंदा, अरे जिसकी बंदगी ही कुदरत हो। सुभान अल्लाह। जिसकी बंदगी ही कुदरत हो उसका क्या कहना? सुभान अल्लाह। अब्दुल कादिर। अब जिलानी जो कहते हैं, ये गांव का नाम है, ईरान में है, उसका नाम तो गिलान है, गिलानी। अरबी में लफ्ज गाफ नहीं आता, उसकी जगह पर जीम आता है, गिलानी की जगह जिलानी कहते हैं। ये गांव का नाम है, जैसा हमारा गांव है ना जमलमुड़, ऐसा शेख अब्दुल कादिर जिलानी अलैहि रहमा मुल्क के गिलान के रहने वाले थे, वहीं पर पैदा हुए थे, वहीं पर 10-12 साल की उम्र पाई आपने, इसलिए उस गांव के नाम से उन्हें याद किया जाता है, अब्दुल कादिर। कौन? जिलानी, जिलान वाले। अब गांव का नाम भी हम बहुत प्यार से रख लेते हैं, अक्सर नाम होते हैं ना हमारे, मर्द हो तो जिलान, औरत हो तो जिलानी, रखते कि नहीं रखते? अरे उनका गांव इतना प्यारा है, गांव का नाम हम रखते हैं तो गौसे आजम कितने प्यारे होंगे। बस समझ में आ रही है आपको, नाम रखते हैं ना आप लोग, जिलान जिलानी रखते कि नहीं रखते? ये उनके गांव का नाम है, उन्होंने तो 10-12 साल की उम्र में छोड़ दिया गांव, 10-12 साल की उम्र में गांव छोड़ दिया, बगदाद चले आए, मगर मैंने किसी का नाम बगदादी नहीं देखा, बगदाद या बगदादी किसी ने रखा है? रखे किसी ने? नहीं। क्यों? जब जिलान रख सकते हैं तो बगदाद क्यों नहीं रख सकते भाई? माना ये नहीं है, वजह जानते हैं आप? वजह यह है कि जहां आप पैदा हुए, जहां विलादत हुई, उस विलादत को लेते हैं, प्लेस ऑफ बर्थ, पैदाइशी जगह पर, बस समझ में आ रही है आपको, उसी को लेते हैं, बड़े होने को नहीं। चाहे बड़े होकर जहां भी रहो वहां नहीं लेते, वो निस्बत वो नाम उनके साथ खास आता है, हमारे लिए नहीं। अब मुल्क के जिलान जहां सरकार गौसे आजम तशरीफ लाए, जिलानी ले लिया, जिलान वाले, क्योंकि बगदाद वाले भी जिलान कहते थे, कौन बच्चा है? जिलान का रहने वाला है, जिलानी है, बुला जिलान को, नाम अब्दुल कादिर है, मगर गौस, गौसे आजम जो कहते हैं, ये हम और आप, किसी ने नाम नहीं दिया, माँ बाप ने नहीं दिया, फूफुओं ने नहीं दिया, नाना नानी ने नहीं दिया, दादा दादी नहीं दिए, मगर दिए कौन? ये भी वस्फ़े खुदा है। सुभान अल्लाह। क्या है ये वस्फ़े खुदा? खुदा ने दिया ये नाम। अब ये नाम क्यों दिया? अरबी माना है गौस, गौस का माना है फरियाद रसी करने वाला। हाय सुभान अल्लाह। क्या करने वाला? फरियाद रसी, फरियाद रसी, दाद रसी करने वाला। फरियाद रसी, दाद रसी मालूम आपको? माना ये, कोई हाजतमंद हाजत लेकर गया तो उस हाजत को पूरी करने वाला, सुभान अल्लाह, उसको कहते हैं फरियाद रसी। दाद रसी, रोते हुओं को हंसाने वाला, गमजदा लोगों को खुशियां देने वाला, मायूस अगर से कोई है तो उनको उम्मीदें जगाने वाला, फरियाद रसी। और ये बचपन से करते आए,
इसलिए ये नाम उनका गौस ही नहीं बल्कि गौस आजम हो। आजम, आजम का माना सबसे अफजल गौसियत में, और दूसरा माना है बादशाह है वक्त तरीकत का, शहंशाह है वक्त तरीकत का बादशाह है, क्योंकि हर मुल्क में हर मुल्क का एक गौस होता है। तो गौस हमारा जो है ये सुबह कयामत तक है, सुबह कयामत तक। कब तक? जब तक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ नहीं लाते उस वक्त तक हमारा गौस गौसियत रहेगी। फिर जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे तो फिर गौसियत मुंतकल होगी, हजरत ईसा गौस बनेंगे। बात समझ में आ रही है आपको? मगर एक बात यहां, एक नुक्ता ये भी समझ लें, जब ये गौसियत हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मिलेगी वो गौस बनेंगे, मगर वो ईसा अलैहिस्सलाम नबी बनकर नहीं आएंगे, क्योंकि वो नबी भी हैं वो रसूल भी हैं हजरत ईसा, क्योंकि अल्लाह ने उनको कई मौजज़े अता किए, कई मौजज़े अता किए। मुर्दे को उठाते, क्योंड़ी बीमारी को हाथ लगाते तो शिफा, अंधों के आंखों पे हाथ लगाए तो शिफा, मिट्टी के परिंदे बनाकर फूंक मारे तो वो जान आकर उड़ जाते। ये उनके मौजज़े हैं, किसके? ये किसके? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के। मगर जब सुबह कयामत, कयामत के क़ुर्ब में जब हजरत ईसा तशरीफ लाएंगे वहाँ ये गौसियत जो है मबजूल होगी उनमें, उससे पहले वहाँ भी एक गौस होगा, वहाँ भी एक गौस होगा जिसका नाम होगा मोहम्मद। क्या होगा? मोहम्मद। लकब होगा मेहदी। लकब क्या होगा? मेहदी। मेहदी हिंदी नहीं, मेहदी। मेहदी का माना है हिदायतों की जमा, जिनमें सारी हिदायतें जमा हों उनको कहते हैं मेहदी, और वो इमाम होंगे दिमश्क की जामिया मस्जिद के, इसलिए उनको कहते हैं इमाम मेहदी। क्या कहते हैं? ये उनका लकब है। और उनका नाम क्या है? मोहम्मद। क्या है नाम? मोहम्मद। और उनकी माँ का नाम आमिना, बाप का नाम अब्दुल्ला। समझ में आ रही है आपको? ये आखिरी इमाम। मगर ये कौन मालूम आपको? गौसे आजम के पोते, गौसे आजम की औलाद में। समझ में आ रही? किसकी औलाद? गौसे आजम की औलाद में, गौसे आजम के पोते इमाम मेहदी। और जब ईसा अली सलातु सलाम आसमान अव्वल से उतरेंगे इमाम मेहदी वहां रहेंगे इमाम बनकर। अब मैंने पहले इसलिए कहा था कि इमाम सारे मुक्तदियों का सरदार होता है, याद रखना, सारे मुक्तदियों का सरदार होता है। जब वक्त असर इमाम मेहदी इमामत के लिए जमा होंगे, लोगों को पता होगा हजरत ईसा अली सलातु सलाम आ रहे हैं के दिवस की जामिया मस्जिद के मीनार से सब्ज हरे लिबास में कुरान मजीद को लेकर आएगी। उनकी किताब तो इंजील थी, वो तो मनसुख हो गई। आएंगे सब जानेंगे हजरत ईसा तशरीफ लाए हैं, सबको पता है, वक्त का भी आने का भी इल्म भी है, सब मुंतजर थे। जब वो आ गए, जब आने के बाद बाएजाज सारे लोग मुलाकात में दौड़ पड़े, नमाज का वक्त था। जब इमाम मेहदी ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को इमामत के मुसल्ले पर जाने के लिए कहते हैं तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम रुकते हैं और इमाम मेहदी को, नहीं तुम करो, ये तुम्हारा हक है, आगे करते हैं। तो इमाम, इमाम मेहदी इमाम बनकर नमाज पढ़ाते हैं और हजरत ईसा इन्हीं मुख्तदियों में खड़े हो जाते हैं। बस समझ में आ रही? तो मैंने क्या कहा, इमाम कौन होता है? मुख्तदियों का। क्यों?
ये हुजूर गौसे आजम की औलाद है। सुभान अल्लाह। कौन है? गौसे आजम की औलाद में है। जब उसके बाद गौसियत तो हजरत ईसा है, गौस तो ये हैं, लेकिन इमाम महदी का जो दर्जा है वहीं से ये मोहम्मद हैं। नाम क्या है इनका? मोहम्मद हैं। सिर्फ सारे लोग मोहम्मद के नाम से ही जानते थे मगर मेहदी के नाम से वाकिफ नहीं थे। इन्होंने भी नहीं बताया कि मैं मेहदी हूं, किसी को नहीं मालूम ये मेहदी है। सबको पता है कि मेहदी आएंगे, इमाम मेहदी आएंगे, सबको इल्म है इमाम मेहदी आएंगे आएंगे, ये आखिरी इमाम है, आखिरी इमाम है, मगर कई दिन से उनके पीछे नमाज पढ़ते हैं, किसी को पता नहीं कि ये मेहदी है। क्यों? एक सुन्नत रह गई थी यहां पर, याद रखिए। ये गुफ्तगू में बड़ी तफसील के साथ, दिल के इरादे के साथ, मोहब्बत के साथ मैं आप लोगों से कर रहा हूं। बात आ रही है, मैं बताता जा रहा हूं। एक सुन्नत रह गई यहां पर, क्या रह गई मालूम आपको? मेरे नबी ने, हमारे नबी ने मौलायत के लिए अली का हाथ बुलंद किया। सुभान अल्लाह। क्योंकि जो देना था अली को मेरे नबी ने दे ही डाला था, मगर ऐलान नहीं हुआ था। याद रखिए, जो देना था दे दिया था, ऐलान नहीं था। 116,000 25,000 कमो 25,000 जितने भी सहाबा थे, मेरे नबी ने जो भी दे दिया उसको जमा करके मौलायत बना दी। तो उस मौलायत का ऐलान अली का हाथ पकड़ कर बुलंद किया और कहा, जिसका मैं मौला उसका मौला हो गया ना बात। ये सुन्नत रह गई थी। यहां भी हजरत ईसा अली सलातु सलाम तो नबी रसूल थे, सबको मालूम है, मगर ये इमाम इमाम मेहदी हैं, मेहदी का ऐलान नहीं हुआ, सिर्फ मोहम्मद जानते थे। तो हजरत ईसा अली सलाम भी इनका हाथ पकड़ कर ऐलान करते हैं कि ऐ लोगो यही मेहदी हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कौन है? यही मेहदी हैं, मोहम्मद मेहदी हैं। जब लोग परेशान हो गए, ये मेहदी है, ये मेहदी है, दौड़ पड़े लोग इमाम मेहदी के पास कि हम आपके हाथ पर बैत करेंगे, बैत करेंगे, बैत करेंगे, बैत करेंगे, क्योंकि आखिरी खलीफा थे वो, उनके बाद कोई खलीफा नहीं। नबुवत और रिसालत हमारे नबी पर, और विलायत ईसा पर, और खिलाफत मेहदी पर खत्म होना है। बस समझ में आ रही? गौसियत हजरत ईसा पर खत्म होना है, विलायत खिलाफत इमाम मेहदी पर खत्म होना, उसके बाद कोई खलीफा नहीं, सुबह कयामत बर्पा हो जाएगी। जब लोग बैत करने लगे तो हजरत ईसा अली सलातु सलाम भी इमाम मेहदी के हाथ पर बैत, तो मालूम यह हुआ हजरत ईसा अली सलातु सलाम भी कादरी हैं। इसको कोई ना नहीं दे सकते। क्यों? आप कादरी हैं। कौन? इमाम मेहदी। कौन? कादरी गौसे आजम से पहले कोई नहीं थी, गौसे आजम से पहले कादरी कोई नहीं, अंबियाओं में कोई नहीं, रसूलों में कोई नहीं, मगर कुर्ब कयामत में हजरत ईसा अलैहि सलातु सलाम जब बैत करेंगे तो दायरे कादरियत में, ये दर्जा है कादरियत का। सिर्फ मुसलमान मोमिन, सिर्फ मुरीद कादरी ही नहीं है, ईसा भी उसमें आए, जो पैगंबर खुदा रसूल खुदा नबी खुदा हैं, वो भी सिलसिले कादरियत में। बात समझ में आ रही? तो वहां तक विलायत यानी खिलाफत हजरत इमाम मेहदी पर खत्म। अब ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि हुजूर गौसे आजम की औलाद में आखिरी दर्जे तक इमाम मेहदी तक, जब तक के हजरत ईसा अली सलातु सलाम की मुलाकात नहीं होती, उस वक्त तक सिलसिले खिलाफत
और कादरियत गौसियत खत्म नहीं होती, ये दर्जा बुलंद है इमाम गौसे आजम का। ये दर्जा क्या है? बुलंद है। और ये दर्जे का एक कमाल है, ये दर्जे का एक कमाल है। आप बहुत बड़े आलिम भी थे, फाजिल भी थे, हाफिज भी थे, कारी भी थे, मुफस्सिर भी थे, मुहद्दिस भी थे, हर उलूम व फन के शाहकार हैं। ये बताकर मैं आखिर में एक दो बातें बताऊंगा, याद रख लेना। तकरीरें होती थी उनकी, किसकी? गौसे आजम। मगर तकरीरें भी ऐसी कि हजारों का मजमा होता था, और कभी कभी ऐसी पुरकैश तकरीर होती थी कि लोग बेहोश, कई कई लोग बेहोश भी हो जाते और कई लोग बेहोशी आलम में जान भी निकल जाती। ऐसी तकरीरें भी होती थी। एक बार वक्त ऐसा आया कि आप बैठे हैं तकरीर करने के लिए, तकरीर कर रहे हैं, लोग बैठे हैं सुन रहे हैं, और गौसे आजम तकरीर करते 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 उस कमाल तक पहुंच गए तो अचानक ऐलान कर दिया लोगों ने, दरमियाने तकरीर ऐलान किया। कि क्या ऐलान किया मालूम आपको? जिसके दिल में जो नियत है, जो चाहते हैं एक पल के लिए आंखें बंद करके खोलो। ये किसने ऐलान किया? इरादा कर लो, जिसके दिल में जो नियत है, जो हाजत है, जो तमन्ना है, जो आरजू है, जो चाहते हैं नियत कर लो, वो अब पूरी होने वाली। तकरीर तो तकरीर समाज फरमा रहे सो, अब नियतें जो पूरी होने बैठे, जो जितने भी लोग बैठे हैं हर एक में कोई ना कोई आरजू होगी, कोई ना कोई नियत होगी, कोई ना कोई तमन्ना होगी। और गौसे आजम ने जोश में कह दिया नियत कर लो पूरी हो जाएगी। तो उस महफिल में जब ऐलान किया तो इतने में उस महफिल से एक शख्स उठा, सीधे आया, जैसे बैठकर गौसे आजम तकरीर कर रहे हैं सामने आया, अपनी चादर या शाल निकाला, जमीन पर बिछाया, सो गया। समझ में आई बात आपको? जमीन पर बिछाया, सो गया। जिस वक्त वो सोना था, हुजूर गौसे आजम उठे कुर्सी से, कभी सिराने कभी पैची कभी इधर, उसके दो तीन बार उठकर अदब के साथ खड़े हो गए। सोने वाला सो रहा है, लोग समझ रहे कितना बेअदब है ये, गौसे आजम तकरीर कर रहे हैं, उनके सामने जाकर चादर बिछाकर सो गया, बेअदबी कहेंगे ना। और फिर हैरान की ये बात कि हुजूर गौसे आजम दो तीन बार अदब के साथ उठकर खड़े हो गए, बात समझ में नहीं आई। लोग हैरान भी थे, परेशान भी थे, पता ही नहीं। अब इतने में फिर वो उठा, खुश हुआ, फिर शाल झटक लिया, कांधे पे डाला, हुजूर गौसे आजम का शुक्रिया अदा किया, फिर जाकर बैठ गया। अब एक खलबली होती ना बिल्कुल, जो चीज मालूम नहीं है मालूम करने पर बड़ी खलबली होती है, बेगरी होती है, हैरानी की बात होगी, समझ में नहीं आया। तकरीर खत्म हो गई, सब हो गया। अब खादिमा ने गौसे आजम ने पूछा कि सरकार ये मामला तो हमको समझ में नहीं आया, ये क्या मामला है? तो गौसे फरमाने लगे मुझसे क्यों पूछते हो, जो सोया है उससे पूछ लो। तो लोग उसकी तरफ मुतवज्जे हुए, ये तूने क्या किया, हम जाते हैं बेअदबी है, मगर पता नहीं। गौसे पाक दो तीन बार उठकर खड़े हो गए अदब के साथ हाथ बांध कर, ऐसा क्या हुआ? तो अब वो कहने लगा मेरी किस्मत चमक गई, सुभान अल्लाह, मेरी किस्मत चमक गई, मुझे बरसों से आरजू थी, बरसों से आरजू थी कि मदीने वाले का चेहरा देखूं, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, मदीने वाले का चेहरा देखूं, बरसों से आरजू थी मुझे। और किस सूरत में, किस हाल पर, किस मोड़ पर, कैसे, कहां मदीने वाले की जियारत करूं,
ये आरजू बड़ी सता दी थी जब गौसे पाक ने कहा नियत कर लो आज तमन्ना पूरी होगी, तो मैंने नियत कर ली कि ए अल्लाह आज गौसे आजम के सदके मुझे तेरे हबीब को बता दे, तेरे हबीब का दीदार करवा दे। ये नियत करके आया, चादर बिछाया, सो गया, तो मेरी किस्मत जाग गई कि मेरे जब सो गया आंख लग गई तो मदीने वाले की दो तीन बार जियारत का शर्फ हासिल हो गया। सुभान अल्लाह, सरकार की जियारत हो गई, सरकार तशरीफ लाए। हुजूर गौसे पाक फरमाते हैं जो अदब के साथ मैंने दो तीन बार हाथ बांधा कि मेरे नाना यहाँ तीन बार आए थे। सुभान अल्लाह, ये सोकर देख रहा है। गौसे आजम का रुतबा यह है कि वो आलम बेदारी में जागते हुए मुस्तफा के आने को भी देखा और अदब के साथ उठकर खड़े हो गए हाथ बांधकर। ये इल्म हुजूर गौसे पाक का, ये रुतबा कि वो सिर्फ ख्वाबों का आलम नहीं है, ख्वाबों के आलम में भी बेदारी में चले जाते हैं। अरे मुरीदों के कब्रों में जाने वाले आका, ख्वाबों के आलम की बात क्या है। मदरसे में बैठे हैं, बच्चों को दस देते हैं, कोई मुरीद मर गया और वहां पेचीदा सवाल हो रहे हैं, गौसे पाक चले गए खबर में। शागिर्द देख रहे गौसे पाक यहाँ दस देते हैं, वहां मुरीद देख रहा कि गौसे पाक खबर में आए हैं। अब समझ में नहीं आता हमको कि गौसे पाक यहाँ है या वहां है, तो बस अकीदा बताता है जहां याद करने वाले हैं हर जगह गौसे पाक। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, कोई जगह ऐसी नहीं है जहां गौसे पाक में नहीं है। ये इसलिए नहीं है कि उनके नाना रसूल आजम है। सुभान अल्लाह, क्या है? उनके नाना रसूल आजम है। अब उनके नाना का कमाल ये है कि जब कोई मोमिन बंदा मर जाता है, सिर्फ जमल उड़पेश नहीं मरते, पुदुटुरु में भी मरते, कर्ग में भी मरते, आगरा में मरते, तमिलनाडु में मरते, केरला में मरते, पंजाब में मरते, हरियाणा में मरते, हर जगह मरते ना, इंडिया में, इंग्लिस्तान में, अरबस्तान में मरते कि नहीं मरते, हर जगह। सारी दुनिया का हिसाब लगा लो, हर जगह, हर गली, हर शहर, हर घर में कहीं ना कहीं हजारों में, एक दिन में हजारों में, कोई सुबह, कोई दोपहर, कोई शाम, कोई रात, वक्त के ठीक एक पल में, कोई लहजे में मरते कि नहीं मरते। लेकिन हमारे नबी हर जगह, हर वक्त, हर कब्र में चले जाते। ये ईमान है हमारा। क्यों? हदीसें बताती हैं कि जब कब्र में तीन सवाल करते हैं तो आखिरी सवाल हमारे नबी का चेहरा देखकर मैयत जवाब देती है। जब चेहरा देखकर तो नबी होते कि नहीं होते? तो एक पल में पूरी दुनिया के जहां जहां कब्रों में मेरे नबी दीदार करवा सकते हैं, तो उनका पोता है ये, उनका नवासा है ये। बात समझ में आ रही? ये उन्हीं का अक्स तो है, क्या कहते हैं, उन्हीं का तो अक्स है, अक्स रसूल। अब अक्स किसको कहते हैं? आईना है, आईने में मैं देखता हूं तो मेरी जात का जो अक्स है वो आईने में पड़ता है। जो आईने में दिखता है ना मेरा चेहरा, मेरी सूरत, मेरा रंग वगैरह सब दिखता कि नहीं दिखता? जैसा मैं हूं वैसा आईने में मेरा अक्स दिखता है, उसको कहते हैं अक्स। अब हुजूर गौसे आजम तो अक्स मुस्तफा है। सुभान अल्लाह, क्या है? अक्स मुस्तफा, जात में, जात और नबी की मोहम्मद है और ये अक्स मुस्तफा। अब अक्स मुस्तफा तो आप लोग समझदार हैं, समझ गए होंगे, जैसा रंग और ढंग है वैसा रंग और ढंग है। सुभान अल्लाह, जैसा रंग और ढंग है वैसा ही फर्क, इतना है वो नबी है ये वली है। सुभान अल्लाह, फर्क इतना है वो नाना है ये नवासे है, मगर सब कुछ वही है, सब कुछ वही से आता है।
सब कुछ वही है, सब कुछ वहीं से आता है। इसलिए कि हमारे चार मोहम्मद हैं, याद रखिए। सुभान अल्लाह। कितने? चार। कितने? चार। चार कितने? चार। हाँ, चार मोहम्मद है। अब ये चार मोहम्मद की बातें अगर बताऊं तो जात सबसे अफजल आला कलमे से जुड़ी है वो मोहम्मद है, हमारा नहीं। सुभान अल्लाह। क्या है वो? मोहम्मद है हमारा नबी। और दूसरे हुजूर गौसे आजम। सुभान अल्लाह। तीसरे इमाम मेहदी। सुभान अल्लाह। अब बचे कौन? एक। कितने बचे चारों में? एक। अब वो जो मोहम्मद है जो उसकी जात से नूर अता किया है, उसका नाम भी फर्क इतना है, मोहम्मद है, वो है अल्लाह। कौन है? हाँ, फर्क क्या है? सिर्फ एक जेर का फर्क है। मोहम्मद कहते हैं उसको अल्लाह। उसी मोहम्मद से ये मोहम्मद है, इस मोहम्मद से ये दो मोहम्मद है। इसलिए हमारे कितने? चार मोहम्मद। कितने? चार। याद रखिए ये चार मोहम्मद है। तीन मोहम्मद का बयान कुरान में है। सुभान अल्लाह। तीन मोहम्मद का बयान कुरान में है, एक मोहम्मद का बयान मोहम्मद की जुबान में है। सुभान अल्लाह। ये वस्फ है, ये कमाल। तो हम को अल्लाह ने उनका उम्मती बनाया और रहने का रंग और ढंग सिखाया और एजाज और मर्तबा और इज्जत इस्लाम में अल्लाह ने बख्शा। ये बड़ी खुश नसीबी की बात है कि हम ऐसे आका के उम्मती हैं जिन उम्मती में सारे औलिया औलियाओं का सरदार है। हर वली को देखिए इसी उम्मत में, हर वलियों के वलियों का सरदार भी इसी उम्मत ही है। उम्मत मुस्तफा में जितने औलिया हैं, कसम खुदा की किसी नबी के उम्मत में इतने औलिया नहीं है। अनगिनत बेशुमार है, अनगिनत बेशुमार औलिया है। और ये सारे औलिया जहां जमा होते हैं, याद रखिए, जहां जमा होते हैं उनका सरदार एक होता है, उनका सरदार एक होता है, और उस सरदार का नाम है गौसे आजम। ये सारे वलियों का सरदार है हुजूर गौसे आजम। अब कुरान ने वस्फ औलिया, कमालात औलिया और उनका मुत्तकी होना, परहेजगारी, उनकी इबादत, उनकी तकवा, ये सब कुछ कुरान बयान करता है। अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून, ये लोग हैं, ये वही लोग हैं जो तकवा इख्तियार करते हैं, ये वही लोग हैं जो परहेजगार हैं, ये वही लोग हैं जो इबादत गुजार हैं, ये वही लोग हैं जो तस्बीहात व अज़कार वाले, ये वही लोग हैं जो अकीना व रहम वाले। कुरान इनके वस्फ इनके कमालात बयान करता है, मगर हम पहचान नहीं पाते कि वली क्या करता है, क्या कर सकता है, क्योंकि वली के लिए कोई हद नहीं है, नबी के लिए हद है। क्योंकि नबी जवान होता है, वली मासूम होता है। मासूम का माना ये जो 3 साल से 5 साल की उम्र तक, 2 साल से 5 साल की उम्र तक बच्चा तो जवान होता, मासूम होता है, उसके लिए कोई हद है, कोई शर्त है, कोई कानून है, सवाल ही नहीं ना। इसी तरह वली होता है, बारगाह है खुदा, जवान है, उसके लिए कानून है, हद है, सब कुछ है, मगर वो ताकत में बड़ा होता है, कमाल में बड़ा होता है, वस में बड़ा होता है, सब कुछ होता है, मगर उसके लिए एक हद होती है, जितना रब देता है उतना ही ले। मगर जो 2 साल से 5 साल का जो बच्चा होता है उसको देने की जरूरत नहीं, जो लेना होता है वो रोता है, मांगता है, लिखता है, जिद करता है,
तो माँ बाप क्या करते हैं, उसे समझाने की कोशिश करते हैं, मनाने की कोशिश करते हैं, लाड़ो प्यार करते हैं, बाहर घुमाते हैं और वो जो चाहता है उसको दिलाते हैं, दिलासा देते हैं, चूमते हैं, सब कुछ उसे करते हैं कि नहीं करते हैं। ये मिसाल बलियों की है। इनको ये खुदा को मनाना इनको अच्छी तरह आता है। अगर खुदा नहीं मानता तो रोते हैं, जिद करते हैं। अब खुदा उनको मनाने में लग जाता है और ऐसा मनाने में लग जाता है, जब तक वो नहीं मानता ये मनाने में ही लगाता है। अब वो क्या चाहते हैं, जब तक उनकी चाहत पूरी नहीं होती तब तक वो जिद में रहते हैं और अल्लाह तबारक व तआला उनको आखिरकार मना ही लेता है। सुभान अल्लाह। उनको धुतकाता है, उनको ये नहीं कहेगा कि तू नहीं जानता कि खानुम मालूम नहीं, तुझे ये नहीं मालूम वो नहीं मालूम, ये नहीं कहता। ये बात किसकी है, रिसालत और नबूवत वालों की। किताब दिया है, रिसाले दिए हैं, सहीफे उतारे हैं, कानून दिया है, उसी कानून पर है और जितने काम कानून के दायरे में रहकर वो करते हैं। मगर वली के लिए कोई कानून नहीं है, कोई कानून नहीं। वो छोटे होते हैं, छोटे होते हैं, मगर वो अपने रब को मना लेते हैं, जिदे भी होती है। इसी तरह हुजूर गौसे आजम जिदे भी है, रोते भी हैं, मगर रब को मना लेते हैं। जब तक रब नहीं मानता ये नहीं मानते, जिद करते ही रहते। तो ऐसे औलिया में, ये तो सुल्ताने औलिया है, कभी गुस्से में आते हैं, कभी जलाल में आते हैं, कभी जमाल में आते हैं, मगर हकीकतन मना लेते हैं रब को क्या है। और रब भी रब ऐसा है कि जल्दी मान जाता है। सुभान अल्लाह। जल्दी मान जाता है, अगर नहीं माना तो पता नहीं ये जलाल में क्या करेगा, क्योंकि दिया ही उसी ने था जलाल। गौसे आजम को जलाल बख्शने वाला भी अल्लाह ही तो है। अब वो जानता है जितना जलाल दिया है वो जलाल में क्या कर सकता है, देने वाले को मालूम, मालूम के देने वालों। तो इसलिए आप मत पूछिए कि वो जलाल में क्या क्या नहीं कर सकते, क्योंकि देने वाला तो खुदा ही है। इसलिए क्या करता है खुदा, जल्दी मान जाता है। वो कहीं जलाल में आकर कुछ ना कर दे, जल्दी मान लो, जो चाहता है दे दो, मान जाएगा। तो गौसे आजम की जुबान, जो लफ्ज जुबान से निकल जाता है, हकीकत में रंग बदल देता है। और क्या करता है, हकीकत में बदल देता है। अगर नहीं बदला तो फिर जिद में आ जाते हैं। ये औलिया की कमाल है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमको खुशी खुशनसीबी की बात यह है कि ऐसे वलियों के सुल्तान के साये के झंडे में रहे। इससे बड़ा एजाज हमको कहीं भी मुयसर नहीं होगा, क्योंकि जो साया यहां मिलता है झंडे का, वही साया तो झंडे का आपको कयामत में मिला है। ऐसा नहीं कि झंडा हमारा सिर्फ यही है, कयामत में भी हम झंडा उठाएंगे, नारे लगाएंगे, ऐसा नहीं कि नहीं, वहां भी झंडे होंगे, हर सिलसिले वालों के हाथों में होंगे, मगर सबसे बड़ा झंडा होगा मेरे नबी के हाथ में। सुभान अल्लाह। सबसे बड़ा झंडा होगा, इसको कहते हैं दिवाए हम्द, दिवा कहते हैं झंडे को, उसका नाम है हम्द का झंडा, और उसके बाद झंडा होगा अली के हाथ में। सुभान अल्लाह। फिर होगा सरकार गौसे आजम के हाथ में। अब परेशान बदहाल उम्मत मारे मारे फिरती रहेगी तो नजर आएंगे झंडे, तो खुश हो जाएगी, चलो वहां झंडे नजर आ रहे हैं, ये निशान है। और सारी उम्मत उन झंडों के निशान की तरफ चलेगी, जहां निशान झंडे लहराते हैं। तो हकीकत ये है, तो यहां जो झंडे हैं तो वहां भी झंडे का साया मिलेगा। जो यहां झंडों से फिरते हैं वहां झंडों का साया तो दूर नजर भी नहीं आएंगे। तो इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि ये झंडे हमारे तुम्हारे ईमान और अकीदत और इरादत की निशानी है। इसलिए हम दरख्तों पे, पहाड़ों पे, घरों पे झंडे लगा देते हैं, क्योंकि झंडे वाले
हमारे गौस, खानदाने गौस, खानदाने मुस्तफा, उनकी निशानियां ही झंडे हैं। और झंडा जमात की निशानी है, झंडा सुन्नियत की निशानी है, अकीदत और इरादत की निशानी है, झंडा लिवा की निशानी है, हम्द की निशानी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब हम हिंदुस्तान में हुजूर गौसे आज़म के नाम से भी झंडा निकालते हैं, क्योंकि हम अकीदत जाना के इस झंडे को सबसे पहले मेरे गौस ने बुलंद किया है मुस्तफ़ा के नाम से, नबी के नाम से उन्होंने बुलंद किया, तो उनके नाम से हर जगह बुलंद हो रहे हैं। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान है कि उस हुजूर गौसे आज़म से अकीदत इरादत मोहब्बत रखने वाले हमेशा उन्हीं के साए में और उन्हीं के झंडे के साए में और मेरे नबी के रहमतों की चादर के साए में हमेशा यहाँ भी रहेंगे और वहाँ भी रहेंगे। बस सिर्फ इतना करना है कि अकीदत को पक्का बनाओ और इरादा पुख्ता रखो, मुसम्मम इरादे के साथ, मोहब्बत के साथ हर एक से मिलजुल कर सरकार गौसे आज़म के गुण गाते रहें। तो इंशाअल्लाह तबारक ताला मेरा गौस फरमाता है, जिस घर में उनकी याद होती है, जिसकी याद होती है वो जरूर उस घर में होता है। सुभान अल्लाह, ये अलग बात है, ये हम नाचीज नाकार गुनहगार में हमको नजर नहीं आता, मगर अकीदा इतना पुख्ता रखो कि अगर आलम बेदारी में नजर आना आए तो आलम अमसा यानी ख्वाब में तो जरूर बजरूर नजर आएगा। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान है। इंशाअल्लाह तबारक ताला जहां तक हमारे साहिब वाला ताहिब साहिब के हुक्म के साथ जहां तक बातें पहुंचाना था, जहां तक मुझे आते थे, मैं आप लोगों के सामने रख दिया। तो इंशाअल्लाह तबारक ताला कल से उनकी बारी है, आप उनको सुने। तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह मुझे और आपको सही मानों में सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए और हुजूर गौसे आज़म का सदका और उन्हीं के तुफे हम तमामों की दुआओं को कबूल फरमा। रब्बना आतीना फी दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार व आख़िरु दावाना अल हम्द।